कैमरा में कैद हुई कुछ अजीबोगरीब घटनाएं। नंबर 1, ये ट्रक इस टूटे हुए एरोप्लेन को ले जा रहा था और तभी ये एरोप्लेन इस ब्रिज से भिड़ गया और अब अगर ये ट्रक आगे की ओर बढ़ेगा तो चांसेस है कि ये ब्रिज गिर जाए। नंबर 2, ये अंकल प्लेन में बैठे बैठे अपने फ़ोन से वीडियो शूट कर रहे थे और तभी इनका फ़ोन हवा के साथ साथ उड़ गया। नंबर 3, ये अंकल गलती से इस शेल्फ को गिरा देते हैं और इस शेल्फ के गिरने के बाद दूसरी ओर से ये वाली शेल्फ भी गिरने वाली थी, पर ये अंकल सही टाइम पर इस शेल्फ को गिरने से बचा लेते हैं। नंबर 4, ये डिलीवरी बॉय फ्रिज को डिलीवर करने के लिए आए थे और तभी इन डिलीवरी बॉयज़ के हाथों से ये फ्रिज गिर जाता है और आप इन डिलीवरी बॉयज़ की शक्ल तो देख ही सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो।